तो डियरेंस ये आज हमारे हैं नसीर बिरयानी पर, जो कि कामोकी में है। साथ हमने मंगवाई हैं बॉटल्स। प्राइस तो काफ़ी रीज़नेबल है, बट साथ में कुछ भी नहीं मिला, मतलब रायता ना सारे। देखते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है, ट्राई करें और हम खाएँ। कैसी लगी मम्मा आपको बिरयानी? बस नॉर्मल लगी आपको? सिस्टर आपको कैसी लगी? बहुत मज़े की है। वाह, आप बताएं। अच्छी है। रायता नहीं अच्छा, मतलब रायता हमने सेपरेट से मंगवाया है और इस मतलब कंडीशन में हमें मिला।